السلام علیکم پروگرام اپنا اپنا گریبان میں متی اللہ جان. اگر ساؤتھ ایشیا ایسوسی ایشن فار ریجنل کوآپریشن سارک کا اجلاس اسلام آباد میں نہ ہو سکا تو کیا ہوا؟ بھارت اور افغانستان کی ہٹ دھرمی کے باعث جو صورتحال پیدا ہوئی تھی اسلام آباد میں سارک کانفرنس کو منسوخ کرنا پڑا تھا. ایک تاثر یہ ملا تھا شاید پاکستان سفارتی طور پر تنہا ہوتا جا رہا ہے, مگر آج 10 ممالک کی تنظیم ایکو یعنی اقتصادی تعاون کی تنظیم اکنامک کوآپریشن آرگنائزیشن کی تنظیم کا سربراہ اجلاس اسلام آباد میں منعقد ہوا اور یہ تاثر بالکل زائل ہو گیا کہ پاکستان سفارتی طور پر تنہا ہوتا جا رہا ہے. آج کے اسلام آباد کے اس اجلاس میں تاجکستان کے صدر, آذربائیجان, ترکمنستان کے, کرگستان, قازقستان, ازبکستان, ایران کے صدر اور ترکی کے صدر, ان سربراہان مملکت اور حکومتوں نے شرکت کی اور افغانستان کے صدر شریک نہیں ہوئے اشرف غنی. انہوں نے اپنے سفیر کے ذریعے افغانستان کی طرف سے نمائندگی کی ان کے سفیر نے, اور اس کے ساتھ چین کے ایگزیکٹو نائب وزیر خارجہ بطور مبصر اس اجلاس میں شریک ہوئے, اور اس اجلاس میں اقوام متحدہ کے خصوصی نمائندے بھی شریک ہوئے. اس اجلاس کی اہم بات یہ کہ کچھ ایسے حالات تھے کہ جس میں پاکستان کے اندر سیکیورٹی کی مخصوص صورتحال تھی, اور اسی صورتحال کے باوجود بھی اسلام آباد میں اس اجلاس کا منعقد ہونا, پوری دنیا کی نظریں اسلام آباد کے اس اجلاس کی طرف تھی اور یقینی طور پہ کامیابی سے اور پرامن طریقے سے اس اجلاس کا اختتام پذیر ہونا اس بات کا ثبوت ہے کہ پاکستان ابھی بھی جو ہے قومی سلامتی کے حوالے سے اور امن و امان کے حوالے سے صورتحال اتنی خراب نہیں جتنا تاثر ہمارے دشمن ممالک, بھارت جیسے دشمن ممالک دینا چاہ رہے ہیں دنیا کو. آج کے اس اجلاس میں ایک مشترکہ اعلامیہ بھی سامنے آیا ہے, اور اس اعلامیہ میں یہ واشگاف الفاظ میں کہا گیا ہے کہ تمام 10 ممالک جس میں یہ سینٹرل ایشیا کنٹریز ہیں, افغانستان, ایران, ترکی اور پاکستان, یقینی طور پہ یہ اس ریجن کے اندر ایک روڈ اور ریلوے نیٹ ورک کا ایک جال بچھائیں گے جس پہ کافی پہلے سے کام بھی ہو رہا ہے, اقتصادی تعاون بڑھائیں گے, مشترکہ تجارت کو دوگنا کریں گے اور دوسرے معاملات میں بھی ان تمام ممالک کو ایک دوسرے کے قریب لایا جائے گا تاکہ مل کر اس خطے کے اندر جو دہشت گردی کی صورتحال ہے اس کا بھی مقابلہ کیا جائے اور مل کر ترقی کی راہ پر گامزن ہوا جائے. یہ اجلاس اس حوالے سے بہت کامیاب بھی تھا کہ پاکستان میں جو اب ایک سی پیک کا پروجیکٹ ہے, پاک چائنا اقتصادی شاہراہ کا جو پروجیکٹ ہے, اس شاہراہ سے بھی جو سینٹرل ایشیا وسطی ایشیا کے جو ممالک ہیں, قازقستان ہے, آذربائیجان, ترکمنستان, کرگستان اور ازبکستان, ان ممالک جو لینڈ لاکڈ ہیں اب ان کو پاکستان کے ذریعے جو ہے سمندر تک رسائی کا ایک موقع مل رہا ہے, مگر اس کے لیے افغانستان کا ایک بہت بڑا اہم کردار ہے اور افغانستان ہی جو ہے وہ اس اجلاس میں اس کے سربراہ نے شرکت نہیں کی. تو پاکستان کی حیثیت اب اس سی پیک پروجیکٹ کی وجہ سے, پاک چائنا اقتصادی شاہراہ کے منصوبے کی وجہ سے ایکو کنٹریز یا اس تنظیم کے اندر پاکستان کی اہمیت ہر درجہ بڑھ گئی ہے. اسی حوالے سے آج ہم بات کریں گے کہ جتنے پہلے بھی اجلاس ہوئے ایکو ممالک کے, پہلے بھی بہت سارے اعلامیے سامنے آئے, منصوبوں کے اوپر تعاون کرنے کی باتیں کی گئی, اب کے اعلامیے میں اور پہلے اعلامیوں میں کیا فرق ہے, کیا خواب ہے اور کیا حقیقت, اس حوالے سے گفتگو کرنے کے لیے ہم نے اپنے اسٹوڈیوز میں خاص مہمانوں کو دعوت دی ہے. ہمارے ساتھ موجود ہیں اسلام آباد اسٹوڈیوز میں سابق سفیر پاکستان علی سرور نقوی صاحب, جو کہ آسٹریا, جارڈن اور یورپی یونین میں بھی ایک سفیر رہے ہیں پاکستان کی طرف سے. ہمیں لاہور سے براہ راست جوائن کر رہے ہیں سابق وزیر خارجہ سردار آصف احمد علی. سردار آصف احمد علی جو ہے وہ اقتصادی تعاون تنظیم کے بانی جو ہیں اراکین میں سے ہیں. جب یہ وزیر خارجہ تھے تو اس وقت اس تنظیم کو بنانے میں ان کا اہم کردار تھا. ہمارے اس پروگرام کے دوران ہماری کوشش ہوگی کہ ہم ٹیلی فون لائن پہ جو ہے احسن اقبال, جو وفاقی وزیر برائے منصوبہ بندی ہے, ان سے بھی رابطہ کرنے کی کوشش کریں گے. گفتگو کا آغاز تو میں کروں گا, مگر پہلے آپ کو بتاتے ہیں وزیراعظم پاکستان نے جو خطاب کیا اس سربراہ کانفرنس سے
اور اس تنظیم کے حوالے سے پاکستان کے جو خیالات ہیں، جو سوچ ہے، جو ویژن ہے، اس کا اظہار کچھ ان الفاظ میں کیا. اٹ از ناؤ ٹائم فور اس ٹو ریکلیم. یہ وہ تاریخی لمحہ ہے جب وسط ایشیا کا خطہ اقتصادی اور تجارتی سرگرمیوں کا مرکز بننے جا رہا ہے. اس کانفرنس کا مرکزی نقطہ ہی یہ ہے کہ علاقائی خوشحالی کے لیے رابطوں کو استوار کیا جائے، جو خطے کی خوشحالی کے حوالے سے ہمارے ویژن سے ماخوذ ہے، اور یہ ہمارے ماضی کے رشتوں اور مستقبل کے بارے میں ہماری وابستگی کا ثبوت بھی ہے. ای سی او کا فورم دنیا کے لیے تعاون کی بہترین مثال بن سکتا ہے، جو ہمارے لوگوں کی زندگی میں بہت اہمیت رکھتا ہے، اور ہمارا یہ تصور کس قدر اس کانفرنس سے مطابقت رکھتا ہے اس کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ خطے کے بیشتر ممالک باہمی رابطوں کی تعمیر کی منصوبوں پر بہت بھاری سرمایہ کاری کر رہے ہیں. وسط ایشیا کا خطہ بڑی تیزی کے ساتھ یورپ اور ایشیا کے درمیان رابطے کے لیے پل کی حیثیت اختیار کرتا جا رہا ہے. ہزاروں کے آر پار تیل اور گیس پائپ لائنز اور پہاڑوں کے درمیان راستوں کی تعمیر نے ہماری منڈیوں تک باہمی رسائی کو ممکن بنا دیا ہے. اسی طرح سڑکوں اور ریلوے کی تعمیر خوشحالی کی جانب سفر کے لیے ہماری وابستگی کا بہترین ثبوت ہے. ہم یہ سب کچھ اور اس سے بھی زیادہ ثمرات حاصل کر سکتے ہیں اگر ہم ایک بڑے مقصد کی خاطر انفرادی کوششوں کو مشترکہ کوششوں میں بدل دیں. مجھے یقین ہے کہ ای سی او کے لیے حقیقی معنوں میں یہی وہ وقت ہے جب ہمیں اپنی کوششوں کو تیز کرنا ہوگا. The whole is always greater than the sum of its parts. آپ نے سنا وزیر اعظم نواز شریف اقتصادی تعاون تنظیم کے سربراہ اجلاس سے خطاب کر رہے تھے. سردار آصف احمد علی، سابق وزیر خارجہ پاکستان، میں پہلے انہی سے گفتگو کا آغاز کرنا چاہوں گا. سردار صاحب، یقینی طور پہ ایک بڑی سفارتی کامیابی ہے اسلام آباد میں پاکستان میں اقتصادی تعاون تنظیم کا سربراہ اجلاس ہونا، اور 10 سربراہان مملکت اور حکومتوں نے اس اجلاس میں شرکت کی، مگر افغانستان کے سربراہ جو ہیں وہ شریک نہیں ہوئے. اور آپ جانتے ہیں کہ سینٹرل ایشین اسٹیٹ، جو وسطی ایشیا کے جو ممالک ہیں، افغانستان کے تعاون کے بغیر یا افغانستان میں صورتحال بہتر ہونے کے بغیر یہ تنظیم کامیاب نہیں ہو سکتی. تو کتنا اہم کردار ہے افغانستان کا اس پوری تنظیم کے اندر، اور اس کی عدم موجودگی اس اجلاس میں، اس کو کیسے دیکھا جائے؟ دیکھیں، بات یہ ہے جناب کہ یہ جو سمٹ ہو رہی ہے، یہ ماضی میں بہت سی ہوتی رہی سمٹس، مگر کوئی خاطر خواہ کوئی اس کے نتائج نہیں نکلے. اس کی بنیادی طور پہ دو وجوہات ہیں. پہلی سب سے بڑی وجہ یہ تھی کہ ایران، جو کہ بہت ایک اہم ترین ملک ہے، بڑا مضبوط ملک ہے، اس کے اوپر قسم قسم کے سینکشنز لگے ہوئے تھے، اور یہی غالباً وجہ تھی کہ ایران کی جو کھل کے اس میں پارٹیسپیشن وہ نہیں کر سکا، اور اس کی سخت مخالفت ہوتی رہی نیٹو کی طرف سے، امریکن ایڈمنسٹریشن کی طرف سے، اور پھر ان کے جو جتنے بھی ایلائز ہیں، ہواری ہیں مڈل ایسٹ میں، سعودی عربیہ، یو اے ای، سخت مخالفت کرتے رہے. تو ایک وجہ تو ایشیو کے کامیاب نہ ہونے میں جس حد تک ہم چاہتے تھے وہ یہ ہے کہ ترکی بھی تھوڑا سا اپنا قدم پیچھے رکھ رہا تھا نیٹو اور امریکن کنیکشن کی وجہ سے، اور ہمارے اوپر بھی سعودی پریشر، امریکن پریشر ہر وقت رہتا تھا کہ کوئی بھی، یہ مغربی ممالک نہیں چاہتے تھے کہ کوئی ایسا اس تنظیم میں ایسے کوئی ڈیولپمنٹس ہوں جس سے ایران کو کوئی فائدہ ہو سکے. یہ معاملات ہمارے خلاف نہیں تھے، یہ ایران کو آئسولیٹ کرنے کی یہ ساری کاوش تھی. دوسری سب سے بڑی رکاوٹ جو تھی وہ افغانستان کی خانہ جنگی، جو کہ اب عرصہ دراز سے وہ چلی آ رہی ہے اور ختم ہونے کو نہیں جا رہی، اور اس کی وجہ سے جو سینٹرل ایشیا کے جو ریپبلکس ہیں، 5 ریپبلکس، ان کو جو ان کی راہداری ہے، اور وہاں سے جو گیس کی ہم کوشش کر رہے تھے ترکمینستان سے لانے کی، بجلی کی کوشش کر رہے ہیں، اب بھی کر رہے ہیں، تاجکستان سے بجلی آ جائے، اور بھی بہت سی ٹریڈ کے مواقع تھے، وہ ان مواقعوں کو پوری طرح کوئی ہم ریئلائز نہیں کر سکے. اور اب بھی سچویشن جہاں تک افغانستان کی ہے، اب دیکھیں ان کے صدر تشریف نہیں لائے، ان عبداللہ صاحب آ سکتے تھے وہ بھی نہیں آئے،
तो उन्होंने तो ये फैसला करके दुनिया को ये पैगाम दिया है कि उनके इख्तलाफात पाकिस्तान से बहुत हैं, और फिर वो गालिबन हो सकता है कि वो हिंदुस्तान की जो एक आइसोलेट हम पाकिस्तान को आइसोलेट करने की कोशिश है उसका वो हिस्सा बन चुके हैं। ये सूरत हाल रहेगी। अफगानिस्तान में मुझे कोई अमन जल्दी होता नज़र नहीं आ रहा। तो अब देखना ये है कि ईशियों को कहाँ लेके जाना चाहते हैं सारे ममालिक। क्या ये ईशियों हमेशा के लिए अफगानिस्तान की हॉस्टेज बन जाएगी? और दूसरी बात यह है कि अमेरिकन इंटरेस्ट या सऊदी इंटरेस्ट की हॉस्टेज बन जाएगी, या इस तंजीम ने अब मैच्योर होना है और सिर्फ अपना मफाद देखना है, अपनी तंजीम के मफादात देखने हैं, तजारत और अमन और सारे जो कनेक्टिविटी है। तो सारी एकेडमिक बातें हो गई ना, असल मसला वही जो आपने खुद कहा ईरान और अफगानिस्तान का है। ईरान के साथ हम पड़ोसी मुल्क होते हुए भी अभी तक तो गैस पाइपलाइन के दस्तखत शुदा मनसूबे में भी हम काम नहीं कर सके क्योंकि अमरीकी पाबंदियाँ हैं। अफगानिस्तान के साथ ताल्लुकात का हमारा ये हाल है कि उनका सदर हमारे यहाँ होने वाली कॉन्फ्रेंस में शरीक ही नहीं होता। तो क्या ऐसी सूरत हाल में हम ये कह सकते हैं कि पाकिस्तान जो है उसने ये इक्तसादी तआवुन तंजीम का इजलास की मेज़बानी करके एक बड़ी सफारती फतह हासिल की है? जी सरदार साहब। जी देखिए, मैं ये अर्ज़ कर रहा था कि अब या तो हम ये फैसला कर लें कि जी जब तक अफगानिस्तान में अमन नहीं होता तो हम बेबस हो जाएं। मैं ये कभी भी नहीं कहने को तैयार, हमें बेबस कभी नहीं होना चाहिए। अफगानिस्तान में कोशिश हम करते रहें कि अब किसी तरीके से वहाँ अमन आए और उसमें हम अपना किरदार अदा करें। मगर ये तीन जो बानी मुल्क हैं जो कि पहले बगदाद पैक्ट के मेंबर्स होते थे, आरसीडी के मेंबर हुआ करते थे, अब इनके ऊपर ही सारी जिम्मेदारी आती ये है। पाकिस्तान, ईरान और तुर्की। ये अपने तीन मुल्क ईरान, पाकिस्तान और तुर्की, ये किसी और तीसरे चौथे मुल्क की परवाह किए बगैर अपनी कोऑपरेशन को तेजी से आगे बढ़ाएं, तो फिर बाकी जो खिता है उसमें आधा तो वैसे ही उसकी लपेट में। मगर ये कोऑपरेशन से मुराद आपकी क्या होगी? ईरान के साथ गैस पाइपलाइन का तो मंसूबा हम उस पर काम कर नहीं सकते, तो हमारे पास एक ईरान रह जाता है जिसके सदर ने भी शिरकत की है, तो हम करें क्या ईरान के साथ? थोड़ा अमली तौर पर कोई मिसाल देखें। देखिए, हमने कुछ नहीं करना। ईरान ने तो अपना इरादा दिखा दिया। सदर रूहानी साहब यहाँ तशरीफ़ भी लाए और उस वक्त एक शरारत की गई कि एक वो जासूस पकड़ा गया और उनके दौरे के दौरान ही वो सारा सब कुछ खोल दिया गया। वो एसपीआर की तरफ से अगर इंतजार कर लेते, अल्लाह भला करे, तो वो मेजर जनरल आसिफ बाजवा साहब होते थे। अब वो फिर तशरीफ लाए तो अब वक्त आ गया कि हम दूसरे ममालिक की इंटरेस्ट को देखे बगैर अपना इंटरेस्ट देखें, और हमारा इंटरेस्ट यही है कि ईरान के साथ हम करीबी रवाबित कायम करें। नहीं, अमरीकी पाबंदियों का क्या करें जो ईरान पे लगी हैं? वो पाबंदियां अमेरिकन पाबंदियां हैं, बाकी दुनिया ने पाबंदियां नहीं लगाई हैं। यूरोपियन यूनियन ने तो पाबंदी नहीं लगाई ना, और ईस्ट के मुल्कों में, ईस्टर्न कंट्री में कोई पाबंदी लगी है? वो सिर्फ अमेरिकन गवर्नमेंट ने पाबंदी लगाई है। वो लगा दें उनकी मर्जी, वो हम पे तो नहीं, हमें तो नहीं मजबूर कर सकते। हम तो मजबूर तब होते हैं कि अक़वामे मुत्तहिदा की पाबंदियाँ हों। चलें ठीक, वो लिफ्ट हो चुकी हैं। चलें वो, तो इसलिए ईरान अब नॉर्मल एक इकोनॉमिक ट्रेड में शिरकत कर सकता है, इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ में पूरी तरह शिरकत कर। चलें अब यहाँ से हम बात को थोड़ा आगे लेके बढ़ते हैं। अली सरवर नकवी, फॉर्मर एम्बेसडर भी हमारे साथ मौजूद हैं। नकवी साहब, इस बात को अगर आगे लेके बढ़ें तो अफगानिस्तान और ईरान इस इक्तसादी तआवुन तंजीम के अंदर पाकिस्तान के एक अहम और बुनियादी किरदार में सबसे बड़ी एक किस्म के रास्ते की हम रुकावट भी कह सकते हैं जुग्राफियाई लिहाज से, तो क्या ईरान के साथ अमरीकी पाबंदियों के होते हुए हम कोई ऐसी सरगर्मी कर सकते हैं कि जिससे इक्तसादी तआवुन तंजीम को हम मुस्तहकम कर सकें? नहीं देखिए, एक तो जो इक्तसादी तआवुन तंजीम है वो एक बड़ा फोरम है, इसमें सिर्फ अफगानिस्तान ईरान का मसला नहीं लाना चाहिए
کہ یہ سب سے اہم بات ہے. اس کی اہم بات یہ ہے کہ اس خطے کے تین بڑے ملک پاکستان، ایران اور ترکی، اور وسطی ایشیا کے چھ ملک، اور پھر ساتواں افغانستان، اور اب چین بھی اس میں آبزرور ہے. یہ اتنا بڑا ایک فورم ہے جس میں کہ 16% دنیا کی آبادی اس پہ مشتمل ہے، اور یہاں پہ ٹریڈ جو ہے دنیا کی کوئی 5-7% ٹریڈ تجارت میں یہاں سے نکلتی ہے. تو یہ تنظیم ہمارے لیے بہت اہم ہے. اچھا نہیں تو کریں کیا؟ اب سنیں نا، افغانستان اور ایران کا آپ نے سوال اٹھایا ہے. ایران الگ ایک کیٹیگری میں آئے گا. ایران کے سینکشنز وغیرہ جو بتایا سردار صاحب نے، وہ باہمی تعلقات پہ کوئی اثر انداز نہیں ہو سکتے ہیں، اور وہ سینکشنز اقوام متحدہ کے نہیں ہیں، امریکہ کے ہیں. جو ابھی گیس پائپ لائن کے پروجیکٹ پہ کیوں نہیں آگے چل رہے، وہ بھی اٹھ رہے ہیں. یہ آپ حکومت سے پوچھیں گے، میں تو نہیں کہہ سکتا، لیکن ہمیں کرنا چاہیے. اور یہ گیس پائپ لائن ہمیں 25% پاکستان کی ٹوٹل گیس ریکوائرمنٹ اس گیس پائپ لائن سے کور ہو سکتی ہے. تو ہمیں تو اس میں آگے بڑھنا چاہیے. میں نہیں سمجھتا کہ اس میں کوئی رکاوٹ ہے، اور کیوں اس پہ ابھی تک نہیں. مگر ایران اور افغانستان کے ساتھ، افغانستان الگ قصہ ہے. افغانستان نہ تو اقتصادی طاقت ہے، افغانستان کی تو وہاں پہ سپاہیوں کی تنخواہ بھی، لیکن ایک راہداری تو ہے نا. چھ ممالک جو ہیں ان کی راہداری افغانستان کو کہاں سے راہداری ہے؟ سمندر تک رسائی نہیں ہے، لینڈ لاک کنٹریز ہیں. وہاں پہ حکومت ڈس فنکشنل ہے، یونٹی گورنمنٹ، کوئی یونٹی نہیں ہے. عبداللہ اور اشرف غنی الگ الگ اپنے لائنوں پہ چل رہے ہوتے ہیں، تو مسئلہ تو وہی آ گیا نہیں تو. اچھا، اور ان کی اب کنٹرول ان کی حکومت کا ٹیریٹری کے اوپر کہتے ہیں کہ 50% سے بھی کچھ کم ہے. تو مسئلے وہاں پہ بہت گمبھیر ہیں، اور اس میں ہمیں ظاہر ہے کہ کوشش کرنی چاہیے کہ یہ مسئلے ختم ہوں، تاکہ اس علاقے کے امن و استحکام قائم ہو سکے. لیکن جب تک یہ نہیں ہوتا ہے، ہم ہاتھ پہ ہاتھ دھرے نہیں بیٹھ سکتے. کیا کریں ہم، ہمیں یہ تنظیم کو آگے بڑھانا ہے. اور اس کا اعلامیہ جو آپ جس کا ذکر کر رہے تھے، اس میں بہت سی باتیں ایسی ہیں جس میں عمل درآمد ابھی بھی ہو سکتا ہے اور ہونے والا ہے. جس میں رول اور ریڈ لنک، روڈ اور ریل لنکس جو ہیں، جو کہ ہمیں ایران، پاکستان اور ترکی کے جو روڈ لنکس ہیں وہ آلریڈی ایگزسٹ کرتے ہیں. ٹھیک ہے، میں کوئک بریک لیتا ہوں، اور بریک کے بعد واپس آئیں گے. بعد ایک مشترکہ اعلامیہ بھی جاری ہوا، جس میں تمام رکن ممالک کے درمیان سڑکوں کا اور ریلوے لائنز کا ایک نیٹ ورک بچھانے کی ضرورت پر زور دیا گیا. بہت سے سڑکوں کے منصوبوں پہ پہلے سے کام ہو رہا ہے، اور پاکستان کے اندر جو پاک چائنا اقتصادی شاہراہ کا جو اب منصوبہ سامنے آیا ہے، اس سے اقتصادی تعاون تنظیم کے جو اراکین ہیں ان کی توجہ اور دلچسپی زیادہ ہو گئی ہے اس تنظیم کے اندر، اور اس کو خوشائن قرار دیا گیا ہے. اس اجلاس میں بھی، مشترکہ اعلامیہ میں بھی، سی پیک کا جو پروجیکٹ ہے پاکستان اور چائنا کا، اس کو انہوں نے اقتصادی تعاون کے حوالے سے اور اس خطے کی ترقی کے حوالے سے بہت ضروری بھی قرار دیا ہے. ہماری کوشش ہے کہ ہم ٹیلی فون لائن پہ احسن اقبال صاحب کو بھی لے سکیں، اور ہم ان سے ابھی رابطے کی کوشش کر رہے ہیں. سردار آصف احمد علی صاحب، آپ نے سنا امبیسڈر صاحب نے بھی کہا کہ ایران اور افغانستان جو ہے ان کے علاوہ بھی ممالک جو ہے ان کے ساتھ ہم اقتصادی تعاون کو بڑھا سکتے ہیں. آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو جغرافیائی جو رکاوٹیں ہیں، رکاوٹیں تو نہیں کہنا چاہیے، یہ جو ہماری مجبوریاں ہیں، ان کے ہوتے ہوئے اس تنظیم کو فعال کیا جا سکتا ہے؟ اور خاص کر بھارت نے اور افغانستان نے جو مل کر سارک سمٹ کو جو ناکام بنایا ہے اسلام آباد میں، تو کیا یہ جو اقتصادی تعاون کی تنظیم ہے، یہ سارک کا متبادل ہو سکتی ہے؟ دیکھیں جی، اس پہ ریجنل اکنامک گروپنگز بنتی ہیں، یہ کچھ سیاسی گروپنگ نہیں ہے. نہ اس کے مینڈیٹ میں ہے کہ اس میں جو تنازعات ہیں اس کے فورم پہ آ سکتے ہیں. تو جیسے سارک کا جو ہے تنظیم ہے، اس میں بھی پولیٹیکل ایشوز نہیں آ سکتے، اس میں بھی پولیٹیکل ایشوز نہیں آ سکتے. یہ خاصتاً اکنامک اور سوشل فورم ہے، اور اس میں اگر کنیکٹیوٹی ہوتی ہے، اور اب جو مجھے کنیکٹیوٹی نظر آ رہی ہے وہ دو قسم کی ہے. ایک تو سی پیک کا بہترین ایک روٹ بنتا ہے، پاکستان کے ذریعے ایران اور ترکی اور آگے پھر یورپ
मिडल ईस्ट खुल जाता है आपके लिए, रशिया भी खुल जाता है इस तरह से। दूसरा, सी पैक के अलावा चाइना, पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना ने जो सिल्क रूट है उसकी एक अलग डेवलपमेंट और उनकी एग्रीमेंट्स उनकी हो रही हैं जो कि नॉर्थ एशिया में हो रही हैं, जिसमें रशिया भी है, ताजिकिस्तान है, किर्गिस्तान है, कजाकिस्तान है, उज़्बेकिस्तान है, ये जितने मुल्क हैं तकरीबन चाइना और रशिया के साथ बॉर्डरिंग कंट्रीज हैं, मासवाई उज़्बेकिस्तान के और एक आधा और तुर्कमेनिस्तान में, बाकी ये कंटिगुअस हैं रशिया के साथ। और ताजिकिस्तान की भी जो कैस्पियन सी का साहिल है वो रशिया के साथ कनेक्ट होता है। तो एक चाइना तो उस तरफ ऑलरेडी एक बहुत बड़े मंसूबे पे काम कर रहा है। ये जो एशिया का सदर्न रूट होगा उसके लिए इन तीन ममालिक की आपस में कोऑपरेशन और कनेक्टिविटी को डेवलप करने के लिए सबसे अहम तरीन किरदार ये तीन मुल्क ही अदा कर सकते हैं। और ये आप यकीन करें कि जो बाकी ममालिक हैं एशिया के, मेरा बड़ा ताल्लुक रहा है इनसे, 1990 में मैं उधर गया था और एक ब्रेक थ्रू एक हमने वहाँ की थी और उसी के नतीजे में ईसीओ बना, तो इनको मैं बड़ी अच्छी तरह जानता हूँ। वो जो नदन जितने मुल्क हैं रशिया से जो आज़ाद हुए हैं उन सब की आंखें पाकिस्तान और तुर्की के ऊपर हैं। ईरान के ऊपर अब भी कुछ शक व शुबात वो रखते हैं, वो उनके अपने शक व शुबात हैं, पर इन शक व शुबात के बावजूद एक बहुत बड़ी उनकी कोशिश है और ख्वाहिश है कि ये तीन बड़े मुल्क कम से कम अपनी कोऑपरेशन को बढ़ाएं, ठीक है, और अफगानिस्तान को एक हॉस्टेज इतना बनने दें कि ईशियो उसका एक यर्गमगाल बन जाए। सरदार आसिफ साहब, आपने बात की ईरान के हवाले से, इन तमाम शक व शुबात के बावजूद जो इस वक्त मुख्तलिफ मनसूबों पर काम हो रहा है और 2012 के इक्तसादी तआवुन की तंजीम का जो एलामिया था उसमें भी इसको वेलकम किया गया था कि इन तमाम ममालिक के दरमियान, मिसाल के तौर पे किर्गिस्तान, ताजिकिस्तान, अफगानिस्तान, ईरान और तुर्की के दरमियान एक रेल नेटवर्क का मंसूबा, उस पर भी काम हो रहा है, फिर इन्हीं ममालिक के दरमियान सड़क के नेटवर्क का भी एक मंसूबा है। तो ये एक सवाल है कि अगर इन मंसूबों पे काम कामयाबी से मुकम्मल हो जाता है तो फिर यकीनी तौर पर पाकिस्तान का जो इक्तसादी शाहरा है चाइना के साथ मिल के बना रहा है वो इस नेटवर्क को एक नई शक्ल दे सकता है। तो ये आप समझते हैं कि अफगानिस्तान और ईरान की जो मखसूस सूरत हाल है इसके बावजूद भी ये काम जारी रह सकता है और पाकिस्तान फिर भी कुछ ना कुछ हासिल कर सकता है इस तमाम मामले से? जी जी सरदार साहब, आपको आवाज आ रही है? सरदार साहब से हमारा कुछ आपका सवाल पहुंचा है मुझ तक, कुछ नहीं पहुंचा। मैं सरदार साहब कुछ देर में आपके तो आपकी तरफ नकवी साहब इसका जवाब दे दें तो बेहतर होगा। जी जी जी, मैं अभी बल्कि हमें टेलीफोन लाइन पे ज्वाइन किया है सीनियर सहाफ़ी हैं हसन खान। हसन खान साहब, अगर आप सुन रहे हैं तो आज के इस सरबरा इजलास को आप कैसे देखते हैं? ईरान के ऊपर अमरीकी पाबंदियाँ हैं, अफगानिस्तान जो है वो उसका सदर यहाँ आना पसंद नहीं करता, तो ऐसी सूरत हाल में इक्तसादी तआवुन तंजीम का क्या मुस्तकबिल है आपकी राय में? देखिए मजीद साहब, ये जो तंजीम का इजलास था, अगेन मैंने इसका इलामिया पढ़ा और इसका जो इस्लामाबाद डिक्लेरेशन है, इट इज हाई ऑन रेटरिक एंड आई थिंक स्लो ऑन एक्शन। ये जो तंजीम था, ये तकरीबन इसका ये जो इजलास था ये ड्यू था 2014 में, ऑलरेडी ये टर्न ऑलमोस्ट ये डेड हो चुका था, इसमें दोबारा इसमें लाइव डालने की कोशिश की जा रही है, अच्छी बात है रीजनल अप्रोच की, लेकिन इसमें जो बेसिक चीजें हैं जिसकी तरफ इशारा करना चाहिए था, ये जो एलामिया आप पढ़े या इसका जो डिक्लेरेशन विजन 2025 जो है अगर आप इसको पढ़े तो ये लग रहा है कि जैसे एक ऑर्डिनरी जो होते हैं, मतलब कि फॉरेन ऑफिस के बाबूज ने सेट के एक चीज बनाई है और उसको लीडर्स को प्रेजेंट किया, वहां पे उनके साइन हो चुके हैं। ये जो कमिटमेंट होती है लीडरशिप लेवल पे, स्पेशली पॉलिटिकल लीडर पॉलिटिकल लेवल पे जो कमिटमेंट होती है वो मुझे नजर नहीं आ रही है। देखिए कनेक्टिविटी जो है ना, अनफॉर्चुनेटली हम कनेक्टिविटी को सिर्फ रोड कनेक्टिविटी समझते हैं, मॉडर्न वर्ल्ड में रोड कनेक्टिविटी से ज्यादा पीपल टू पीपल जो कॉन्टैक्ट है, आप मुझे बताएं कि इस वक्त
कौन से दो ममालिक हैं इन मुल्कों में ये जो ईसीओ वाले हैं जहां पे लोगों को आसानी के साथ आने जाने के मौके हो, क्या आप ईरान, अगर आपका वीजा ईरान का वीजा लेना या ईरानी ने पाकिस्तान का वीजा लेना फॉर देट अफगानिस्तान या और सेंट्रल एशियन कंट्रीज की, कितनी हमारी जो आमद रफ्त है वो कितनी है? मतलब ये कि डेफिनेटली हम तो रेटरिक्स में ये कहते हैं कि हम मुसलमान मुल्क है, हमारी कल्चर एक है, हमारे एक दूसरे के साथ जो है ना सोशल कॉन्टेक्ट वगैरह वगैरह पॉलिटिकल, लेकिन ऑन द टेबल अगर आप देखें तो ठीक है पाकिस्तान और टर्की के कुछ ताल्लुकात अच्छे हैं, इवन ईरान के साथ जब लास्ट टाइम ईरान के प्रेसिडेंट ने विजिट किया था हसन रूहानी ने तो वो किस अंदाज से हमने उनको वेलकम किया था, थोड़ी सी हमें जो है हकीकत को भी देखना चाहिए। ये अच्छी चीज है, ये अच्छी बात है कि यहाँ पे छह हेड ऑफ स्टेट इन द गवर्नमेंट जो है वो आया इस्लामाबाद में, उन्होंने दो दिन गुजारे, इस्लामाबाद का एक इमेज जो है इंटरनेशनली उस पर एक अच्छा असर पड़ा होगा, लेकिन एज पर द एक्शन आर कंसर्न देखिए ईरान के साथ हमारी जो गैस पाइपलाइन की प्रोजेक्ट है वो मेरे ख्याल में कई दहाइयों से पड़ा है, इस तरह तुर्कमेनिस्तान के साथ जो गैस प्रोजेक्ट है, इसी तरह अफगानिस्तान के साथ जो चीजें हैं, मेरे ख्याल में फोकस जो होनी चाहिए थी इस कॉन्फ्रेंस में वो जो मेजर इरिटेंट है इस रीजन में वो सिक्योरिटी का फुकदान है। मतलब ये है कि यहाँ पे पॉलिटिकल के अलावा जो सिक्योरिटी की जो एनवायरनमेंट है वो इतना डिटेरिएट हो चुका है कि मेरे ख्याल में जब तक उस पे, और दूसरी बात जो ये है कि ट्रस्ट डिफिसिट मेजॉरिटी ऑफ द इसमें जो है इनके दो किसी भी दो मुल्कों के दरमियान आप ट्रस्ट डिफिसिट की लेवल को देखें तो मेरे ख्याल में अच्छी बात तो हम कह सकते हैं, ये नहीं रूल आउट कर सकते हैं कि ये जो कॉन्फ्रेंस था ये अच्छा नहीं था या ये था अच्छा था, लेकिन मेरे ख्याल में अभी जरूरत इस अमर की है कि ये जो एलामिए में या विजन 2025 में जो कमिट किया गया है थोड़ा सा अभी सियासी क्यादत को चाहिए इन ममालिक के कि वो भी लोगों को भी इनमें एंगेज करें। अभी तक तो ईसीओ का टिकट नहीं, हसन साहब आपकी बातें भी अगर बुरा ना मनाए तो ये बातें भी सारी रेटरिक ही है ना कि पीपल टू पीपल कॉन्टेक्ट, अफगानिस्तान का बॉर्डर तो हमने सील किया हुआ है और हम बात कर रहे हैं इक्तसादी तावन तंजीम की, अफगानिस्तान से ट्रैफिक हमारी बंद है, ईरान के सदर की मिनते कर के हमने उन्हें पाकिस्तान बुलाया है और वो आए हैं, और आपने खुद कहा जो पहले जो कुछ हुआ, फिर अफगानिस्तान के अंदर ये मालूम नहीं है फैसले कौन करता है, अमरीकी हुकूमत है वहाँ पे, भारत की खुफिया एजेंसियाँ हैं, तो आपके ख्याल में भारत और अमरीका जो हैं क्या वो चाहेंगे कि ये इक्तसादी तावन तंजीम कामयाब हो? क्या आपके ख्याल में उनके क्या मफाद आते हैं इस रीजन में? क्या भारत और अमरीका ये चाहेंगे कि ये तंजीम कामयाब हो? देखिए मदीना साहब, डेफिनेटली ना भारत ही चाहेगा ना अमेरिका ही चाहेगा ना और हमारे जो बदख्वाह है वो चाहेंगे, लेकिन हमें थोड़ा सा अपनी गरिबान में भी देखना है कि क्या ये जो बॉर्डर हमने बंद किया क्या ये हमने अमेरिका के इंस्टिगेशन पे बंद किया है या हिंदुस्तान के इंस्टिगेशन पे बंद किया है, ये जो बॉर्डर सिक्योरिटी के मसाइल है पाकिस्तान और अफगानिस्तान के इसमें हमारा कितना हिस्सा है, उनका कितना है, कितना हिस्सा है, नंबर वन। नंबर टू, ईरान के साथ जो मिसट्रस्ट हमारी है इस वक्त, ईरान के साथ हमारी हार्डली 500 मिलियन डॉलर की जो ट्रेड हो रही है तो क्या इसमें, या ईरान के साथ जो हमारी पाइपलाइन है क्या हिंदुस्तान उनको कर रहा है? हमारी अपनी थोड़ा सा देखिए रिस्पॉन्सिबिलिटी को शिफ्ट करना, हमारे यहाँ एक नरेटिव है कि हमारी फॉरेन ऑफिस दिन रात सिर्फ किसी चीज में पड़ी रहती है कि किस तरह इंडियन चीज को काउंटर करे, इंडिया ये कर रहे हैं हम ये कर रहे हैं, अमेरिका ये कर रहे हैं हम ये कर रहे हैं। नहीं, मगर हसन साहब मुझे बताए ना, क्या अमरीकी पाबंदियों के होते हुए हम ईरान के साथ जो है माशी या तजारती सरगर्मियां कर सकते हैं, खासकर पाइपलाइन का जो प्रोजेक्ट है क्या वो हम कर सकते हैं अमरीकी पाबंदियों के होते हुए? क्या ये मुमकिन है पाकिस्तान के लिए? लेकिन मेरे ख्याल में अगर विल होता ना तो ये इतनी इसमें ऑलरेडी बहुत सा काम हो चुका है, और तुर्की के साथ उनकी इसी तरह का एक पाइपलाइन है। मैं तो समझता हूँ कि हमारी तरफ से एक विल भी होनी चाहिए। ईरान के साथ जो हमारे ताल्लुकात है मेरे ख्याल में उसमें मेजर इरिटेंट अमरीका नहीं है, इसमें ईरान और हमारी अपनी जो हुकूमतों की जो पॉलिसियां हैं वो ज्यादा मेरे ख्याल में इम्पैक्ट कर रही है। बहुत शुक्रिया हसन खान, सीनियर तर्जेकार और जर्नलिस्ट खैबर टीवी से इनका ताल्लुक है, अपना अपना गरबान को वक्त देने का। एम्बेसडर नकवी साहब, अब सफारती महाज पे पाकिस्तान ऐसा क्या नया कर सकता है कि कम से कम ईरान और अफगानिस्तान के साथ तो ताल्लुकात अपने पड़ोसियों से तो बेहतर बनाए ना, वस्ती एशिया में तो बाद में जाएंगे, आपके अगर पड़ोस में मामला ठीक नहीं है और इवन भारत के साथ, तो आपके ख्याल में भारत के साथ अगर हम टेंशन रखें, लाइन ऑफ कंट्रोल पे भी टेंशन रखे, एक जंग का सा समा हो, उनके जासूस यहाँ पकड़े जा रहे हों, तो क्या ऐसी सूरत में घर के दूसरी दीवार की तरफ हम इक्तसादी तआवुन कर सकते हैं अगर एक दीवार पे हम पड़ोस के साथ लड़ाई कर रहे हैं? देखिए ये बहुत पेचीदा बातें हैं और इसमें सिफारती कोशिशें और काविशें
उनका एक हद तक ही असर हो सकता है। ये मसले सियासी और बैनुल अक्वामी सियासत बहुत ही एक मुश्किल सब्जेक्ट है जिसके ऊपर बहुत कुछ कहा जा सकता है और उसके लिए आपके पास वक्त नहीं हो सकता। मैं ये सिर्फ कह दूं कि भारत की तरफ से जो कुछ होता है उस पे भी तो उसके वजह से भी तो हमें कुछ करना होता है। ये अगर फॉरेन ऑफिस भारत के बारे में ही अलाप रहा होता है तो वो अलाप किस वजह से हो रहा है। मैं हेनरी किसिंजर को मिला था न्यूयॉर्क में, बहुत साल हुए जो हेनरी किसिंजर को मैंने पाकिस्तान का मौकफ बताया, तो उसने आखिर में ये कहा कि जब तुम पाकिस्तान के नुमाइंदे की हैसियत से आप जब ये बात कहते हैं, जब तुम ये बात कहते हो कि भारत ने हमारे साथ ये ज्यादती की, वो कश्मीर है और हैं इश्यूज, तो वो समझ में आता है क्योंकि तुम कमज़ोर हो, तुम छोटे हो और वो ताकतवर, और वो ताकतवर हैं, वो बड़ा है। लेकिन जब भारत तुम्हारी तरह पाकिस्तान के बारे में बुराई करता है और उसकी तनकीद कर रहा होता है और उसके बारे में शिकायत कर रहा होता है तो वो बड़ी इट्स बिजार, ही सेड इट इज वियर्ड। उसने कहा कि ये अजब सी बात है। अजब भी है मगर उस पर यकीन भी किया जाता है। नहीं, वहां किसिंजर नहीं करता है, किसिंजर को पता। तो ये अब एक हमारी बदकिस्मती है कि भारत एक बड़ा मुल्क, एक ताकतवर मुल्क, हमसे हमेशा अपना एक अदावत का रुख नहीं। तो लेकिन फिर किसिंजर की इस बात का हमें फायदा क्या हुआ? एनालिसिस है भाई, ये तजिया है और दुनिया का सबसे बड़ा तजियाकार अभी भी किसिंजर। ठीक है, एक छोटी सी सर एक क्विक ब्रेक लेते हैं। ब्रेक के बाद हमारी अपनी भी सफारती कमजोरियां हैं, हमसे बड़ी बड़ी गलतियां भी हुई। जैसे कि ईरानी सदर जब पाकिस्तान आए थे पहले तो DGISPR ने एक बयान जारी कर दिया जनरल राहिल शरीफ साहब की मीटिंग के बाद कि जी ईरान में जो है वो भारतीय जासूस रहा था पहले और उससे बड़ी तरक्की पैदा हुई। उसके बाद अब जो अफगानिस्तान में हमने गोलाबारी कर दी, ठीक है वो एक गुस्सा था, हमने सब कुछ किया, मगर क्या गोलाबारी करते वक्त हमने सोचा था कि हम इस्लामाबाद में ये इक्तसादी तावन तंजीम का इजलास बुला रहे हैं, इसमें अफगानिस्तान की शिरकत बड़ी आम होगी? और क्या आप समझते नहीं है कि इस गोलाबारी के बाद अफगानिस्तान के सदर का इस्लामाबाद में आना, हम क्यों ये तवक्को कर रहे थे? बिल्कुल दुरुस्त, मैं आपसे पूरी तरह इत्तफाक करता हूँ। मैं समझता हूँ कि बाकी बातें छोड़ें, अगर हम ये समिट यहाँ पे पहली मार्च को करने वाले थे तो हमें कम अज़ कम बॉर्डर खोल देना चाहिए था, उसमें एक्सट्रीम वेटिंग करनी चाहिए। जाहिर है कि हमें जो हमारा उसूल है, अब जो हम एक ट्रक जो है वो पहले अगर 10 मिनट में क्लियर होता था तो आप उसको आधे घंटे में क्लियर करें, लेकिन आप बिल्कुल रोक के सब चीज़ बंद करके बैठ गए हैं, तो उससे आप क्या हासिल करना चाहते हैं? ये शायद हम ये तासर दे रहे हैं कि अफगानिस्तान और भारत तनहा हो गए हैं और सारे ममालिक पाकिस्तान में के साथ हैं, क्या ये क्या है? हाँ नहीं, ये मैं समझता हूँ कि इसमें हमारी लीडरशिप, हमारी जो ये फैसले शायद है, ये फैसले शायद हमारी सियासी क्यादत नहीं करती, ये फैसले इन पे नज़रसानी करनी चाहिए। और बहरहाल हमने गलती कर दी है, क्योंकि अगर तो हम खोल देते और इसको कुछ बेहतर कर देते तो कम से कम अफगानिस्तान से नुमाइंदगी उनकी आला सतह की हो सकती है। सरदार आसिफ साहब आपसे भी यही सवाल है, क्या हमें तवक्को रखनी चाहिए थी कि अफगान के सदर इस्लामाबाद आ जाएंगे इस इजलास में? ये सब कुछ जो हमारे साथ हुआ या फिर हमने किया, इस सारी सूरत हाल के बाद बॉर्डर बंद किया, गोलाबारी भी हुई और जो तलखी हुई अफगानिस्तान और पाकिस्तान में, बॉर्डर बंद है आपके एक मुल्क के साथ और आप तवक्को कर रहे हैं कि उसके सरबराह जो है फ्लाई करके इस्लामाबाद आ जाएं आपके एक इजलास में शिरकत के लिए? देखिए जी, एक बात तो मैं सरनक साहब से इत्तेफाक करता हूँ कि उनके बॉर्डर आपने एक आध रोज के लिए अगर बंद करना था कर देते, मगर अगर हमने सारी उनके सारे रास्ते यहाँ से बंद कर दिए तो फिर ये अफगान हुकूमत ही नाराज़ नहीं होगी बल्कि सारी अफगान कौम हमारे खिलाफ नाराज़ होगी और इसमें कुछ हमें हासिल नहीं होगा। अगर इसका मकसद ये था कि अफगानिस्तान की हुकूमत पे प्रेशर डालना है, वो एक आधा दिन का प्रेशर काफ़ी होता है, बिल आखिर वो लैंडलॉक मुल्क है, उसके
उसके राइट्स हैं एक्सेस के, जो आपके बैन अल-अक़वामी लॉ के तहत आप उनसे छीन नहीं सकते, वो आपको खोलना ही पड़ेगा। तो आप खाम खा क्यों अफगानिस्तान के लोगों को अपने खिलाफ बनाते हैं? और फिर जो जिस अंदाज से यहाँ से अफगान महाजरीन को अफगानिस्तान वापस भेजा जा रहा है, वहाँ भी बहुत ही हमें खबरें पहुँची कि बॉर्डर पे उनसे पैसे लिए जा रहे हैं, उनके उनके जानवरों पे तूफान डाला जा रहा है। तो इतना कुछ करने के बाद, इतने 25-30 साल करने के बाद, अब जब वक्त आया था उनके वापस जाने का, तो हमने उनके लिए किस्म किस्म की कबाहतें पैदा कर दी, तो इससे कुछ कुछ हासिल नहीं होगा। ठीक है, अब एक और मामला जो आपने जिसमें आपने इशारा किया, जिसके और वो बॉर्डर की जो हमने अटैक किए, बम्बार्ड किया, वो बात समझ आती है, क्योंकि वो ये लोग जो पाकिस्तानी तालिबान हैं, अटैक सिर्फ उनके उनके ऊपर हुआ है, अफगानी बाशिंदों के ऊपर अटैक नहीं किया गया। इसके बावजूद एक एक ये इंटरनेशनल लॉ के तहत वायलेशन तो ज़रूर हुई है, और मेरा ख्याल है कि अब पाकिस्तान को एक इनिशिएटिव लेना चाहिए कि हम उनसे बात करें कि ये मामला जो हमारे बॉर्डर पे जो डिस्टेबलाइजेशन हो रही है और जिससे दोनों मुल्कों में दहशतगर्दी हो रही है, इस पर बैठ के बात करें। वो यकीनन कहेंगे कि आप हकानी ग्रुप को पनाह ना दें, और हम यकीनन कहेंगे कि फर्दुल्ला और ऐसे जो बदमाश वहाँ बैठे हैं पाकिस्तानी, आप उनकी उनकी पिजराई ना करें। ठीक, और इस पे फिर बैठ के टेबल पे बात करनी पड़ेगी। अच्छा सरदार साहब, ये बात कुछ रीजनल आ जाएंगे। ठीक है, रीजनल इशू, एक मिनट अगर आप इजाजत दें, रीजनल इशू आएगा, क्योंकि अफगानिस्तान की जो पहले हामिद करजई की हुकूमत, अब अशरफ गनी की हुकूमत, वो हिंदुस्तान के साथ कनेक्शन जो है उनका, उसको एक किस्म का एक लेवरेज इस्तेमाल कर रहे हैं हमारे खिलाफ। और हम जो हमारी दोस्तियां तालिबान, अफगान तालिबान के साथ हैं, हम उसको लेवरेज इस्तेमाल कर रहे हैं हिंदुस्तान के और अफगानिस्तान के खिलाफ। तो ये एक लॉक जैम है, इस लॉक जैम से निकलने के लिए बड़े अहम फैसले करने पड़ेंगे और एट हाईएस्ट लेवल करने पड़ेंगे। ये हाईएस्ट लेवल जब आप कहते हैं सरदार आसिफ अहमद अली साहब, हम कह देते हैं कि हाईएस्ट लेवल पे फैसले करने पड़ेंगे, लेकिन पाकिस्तान में हाईएस्ट लेवल कौन है? सेंटेंस ये है जी कि जनाब, ये अफगानिस्तान के साथ जो हमारी एस्टेब्लिशमेंट की जो ऑब्सेशन है, इसको खत्म कर दें। ठीक, ये बात आपने तो की, अलग मुल्क है। ठीक है, बात यह कि आपने कहा कि हाईएस्ट लेवल पे, अब यही तो एक अलमिया है हमारा कि पाकिस्तान में हाईएस्ट लेवल पे सफारती फैसले कौन करता है? हाईएस्ट लेवल क्या है पाकिस्तान में? आप तो वज़ीर ख़ारजा भी रहे हैं, अफगानिस्तान के वाले से आपने खुद कहा कि ऑब्सेशन है हमारी एस्टेब्लिशमेंट को, कश्मीर के वाले से भी है, भारत के वाले से भी है, तो फिर ये हाईएस्ट लेवल कौन सा है पाकिस्तान में जो फैसले करता है? और क्या इन फैसलों की वजह से आज हम भुगत नहीं रहे, हमारे जो पड़ोसी ममालिक हैं, हमारे ताल्लुकात शायद इतने अच्छे नहीं है? जी देखें, हाईएस्ट लेवल तो यही है ना कि जो एस्टेब्लिशमेंट है और जो गवर्नमेंट है वो इन टैंडम काम करे, ये नहीं कि एस्टेब्लिशमेंट की पॉलिसी एक हो, हुकूमत कुछ और कर रही हो, जैसे आजकल हमें नजर आ रहा है। सही, जब तक ये जो रियासत के मेन एलिमेंट्स हैं, सेंटर्स ऑफ पावर हैं, जब तक ये मिल के एक एक पॉलिसी नहीं बनाते, तो उसमें फिर तजाद आते रहेंगे। ये बात आपकी सही है जी नकवी साहब। ये एक बड़ा एक सवाल है कि वो कहते हैं ना, करे कोई तो भरे कोई। अब देखें ना, इस इतना बड़ा इक्तसादी तंजीम का इजलास पाकिस्तान में होने वाला था, और उससे पहले जो मामलात हुए, हालात हुए, बदकिस्मती है कि अफगानिस्तान के अंदर बैठे दहशतगर्द जो हैं, भारत की सपोर्ट उन्हें हासिल है, यहाँ पे कार्रवाइयाँ करते हैं, हमें रद्दअमल दिखाना पड़ता है, अवाम है गुस्सा, हम भी एक आज़ाद खुद मुख्तार कौम हैं। तो फिर ऐसी सूरत में ये इक्तसादी तावन तंजीम का इतना बड़ा जो इजलास हुआ, एलामिया आया, क्या ये कोई नई चीज़ इससे तवक्को की जा सकती है इन हालात में? अब वो तो देखने की बात है कि इससे कुछ नया कुछ इनिशिएटिव आगे बढ़ता है। ये जो इलामिया है, इसमें जो बातें हुई हैं, आया उस पे अमल दरामद। मुझे ये बताएं, क्या चीन जो है कोई अहम किरदार अदा कर सकता है सूरत हाल को बेहतर करने के लिए? और चीन के हक में क्या है
कि ये जो इक्तसादी तावन की तंजीम अगर कामयाब होती है तो ये इक्तसादी शाहरा जो है इसके मकासद मजीद इसमें इजाफा हाँ। होगा, चीन के मफादात में इजाफा होगा। ये चाहेगा कि ये इक्तसादी शाहरा इसमें मजबूती और आए और ये इसको और सब कॉम्प्लीमेंट्री सपोर्ट हासिल हो जो ईसीओ के जो जो प्रोग्राम है, जो जाल बिछाने की बात है रोड्स की और रेलवे की। अब क्योंकि जितना इक्तसादी शाहरा के अंदर जितने ज्यादा ममालिक के मफादात आएंगे, चीन के मफादात का उतना ही तहफ्फुज़ होगा। अभी इस वक्त तो सिर्फ अमेरिका चीन की शाहरा के तौर पे इसको हाँ, देख रहा है हाँ। तो जब ज्यादा ममालिक इसमें हिस्सेदार बन जाएंगे तो चीन के जो एक्सेस है वो मजीद सिक्योर होगी, समुद्री एक्सेस। बिल्कुल सही कह रहे हैं। मैं एक बात ये कहूंगा जो आपने पहले सवाल किया कि इसमें भी सियासी लीडरशिप जो है हमारी उसकी कमजोरी है। इस्टेब्लिशमेंट क्यों इस तरह बिहेव करती है, वो इसलिए कि हमारी सियासी लीडरशिप उनको कन्विंस नहीं कर सकती। हालांकि उनको अगर कोई समझाए और आपस में उनकी कोऑर्डिनेशन हो जाए तो बहुत से मसाइल हल हो जाएंगे। मसलन आपने अपने तौर पे कभी एक्सपीरियंस किया समझाने का इस्टेब्लिशमेंट को? जी कोई मिसाल दे, बहुत सी बातें दुरुस्त भी हुई हैं। अच्छा, मैं उस छोटी छोटी जिन पे मैंने कोशिश की, क्योंकि कहना आसान है शायद, इजीियर सेड देन डन। क्योंकि देखिए वो लोग भी कोई ऐसे सरफिरे लोग तो नहीं है, उनको भी कौमी मफाद का ख्याल रहता है। तो मैं समझता हूँ कि इसमें कोऑर्डिनेशन, आपस में बेटर अंडरस्टैंडिंग, गलत फहमी हो सकती है हाँ, बदनीति नहीं, नहीं गलती हो सकती है, गलत फहमी हो सकती है, लेकिन मेरे ख्याल में मुल्क और कौम के लिए जज्बा और वो सही है, बहुत उसमें तो यकीन तौर पे बिल्कुल कोई इख्तलाफ इस पे नहीं हो सकता। सरदार आसिफ साहब, आखिर में कोई ऐसा मशवरा इस तंजीम के लिए और ख़ासकर चीन जैसे मुल्क के हवाले से आपकी क्या तवक्कुआत हैं कि जब तक अफगानिस्तान में अमन नहीं होता या जब तक कश्मीर का मसला हल नहीं होता, उस वक्त तक चाहे सार्क हो चाहे इक्तसादी तावन की तंजीम हो, ये दोनों कामयाब नहीं हो सकते, ये बात सच है? इसका क्या हल क्या है, चीन क्या किरदार अदा कर सकता है? नहीं जी, मैं मतीब साहब आपसे इस पे माजद से इतफाक नहीं कर सकता। हिंदुस्तान के साथ तो जो सूरत हाल है वो हमारी पैदा की हुई नहीं है, वो मोदी की पॉलिसी है, वो जो कर रहा है वो करता रहेगा। मगर जहाँ ईशियों का ताल्लुक है, मैं पहले भी अर्ज कर चुका हूँ, ये जो तीन बड़े मुल्क हैं ईरान, तुर्की और पाकिस्तान, अगर ये आपस में बाकी दुनिया के मफादात को अलग रख के सिर्फ अपने मफादात का अगर सोचें तो ये तीन मुल्क बाकी सारी तंजीम को बहुत आगे लेके जा सकते हैं। तो मैं तो अखीरली बात यही अर्ज कर सकता हूँ, हर्फ आखिर मेरा यही है। ठीक है, दैट्स ग्रेट, थैंक यू सो मच सरदार आसिफ अहमद अली, साबिक वज़ीर ख़ारजा, और एम्बेसडर अली सर नकवी साहब, हमें हसन खान ने भी ज्वाइन किया था, एहसन इकबाल बदकिस्मती से वादे के बावजूद हमें दस्तयाब नहीं हो सकते। उम्मीद यही की जा सकती है कि पहले अपने खित्ते में अमन होगा तो हर किस्म की इलाकाई तंजीम जो है वो कामयाब होगी, चाहे सार्क हो या इक्तसादी तावन की तंजीम, मगर पहले हमें अपना हाउस इन ऑर्डर करना पड़ेगा, अपने गरेबान में झांकना पड़ेगा। अपना अपना गरेबान से इतना ही, मतीउल्लाह जान को इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।